दोस्तों, एरोप्लेन में कौन सफ़र नहीं करना चाहता, पर क्या आपको एरोप्लेन के अमेजिंग फैक्ट्स के बारे में पता है? अगर नहीं तो हम आपको बताते हैं इस वीडियो में। दोस्तों, फैक्ट नंबर 1, जब भी हम हवाई जहाज़ में सफ़र करते हैं तो हमारी जीभ का स्वाद बदल जाता है, क्योंकि अधिक ऊंचाई पर सूंघने की क्षमता 20 से 50% तक कम हो जाता है और यही वजह है कि हवाई जहाज़ में हमें खाने का स्वाद कम लगता है। दोस्तों, फैक्ट नंबर 2, आपको यह जानकर हैरानी होगी कि एरोप्लेन का फ्यूल उसके विंग्स यानी पंखों में होता है। फैक्ट नंबर 3, एक रिसर्च के मुताबिक यह पाया गया है कि प्लेन के टेक ऑफ होने के बाद के 3 मिनट और लैंड होने से पहले के 8 मिनट में 80% प्लेन क्रैश की दुर्घटना होती है। फैक्ट नंबर 4, दुर्घटना के समय विमान के पिछले हिस्से में बैठे व्यक्तियों को जान का खतरा 40% तक कम होता है। दोस्तों, फैक्ट नंबर 5, वैसे तो उड़ते समय हवाई जहाज़ का दरवाज़ा खुलना असंभव है, किंतु यदि ऐसा हो गया तो अंदर का दबाव ज़्यादा हो जाएगा और यात्री और उसका सामान सारा उड़कर बाहर गिर जाएगा। दोस्तों, है ना अमेजिंग फैक्ट्स? और भी अमेजिंग फैक्ट्स के लिए हमें